बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट। तेबे आरब सागर और बंगोपसागर में घूर्णिझड़ सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग। तेबे पुणी हेब कि बड़ वर्षा जानिबा संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल रे नुआ ही वीडियो देखचोंदे पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाते तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतो। तेबे वर्तमान उत्तर भारत में ठंडा आरंभ होइछि। देशर अनेक स्थान में पागरे परिवर्तन देखा मिली। केंद्रीय उत्तर प्रदेश उपर 1.5 रु 3.1 किलोमीटर उच्चतार एक घूर्णिबलय जारी रही। बंगोपसागर और आरब सागर में घूर्णिबलय हेबारु पश्चिमबंग ओडिशा और दक्षिण भारत में उत्तेजना वृद्धि करिछि। सूचना अनुसार दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर और तमिलनाडु उपकूल निकट में एक वायु घूर्णिबलय 5.8 किलोमीटर पर्यंत उच्चतार सक्रिय रही। आज आंध्र प्रदेश तमिलनाडु केरल माहे और दक्षिण अभ्यंतरण कर्णाटकर अनेक स्थान में मध्यम प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। किछि अंचल में प्रबल वर्षा आशंका रही। यारि मध्य पश्चिम केंद्रीय आरब समुद्र लक्षाद्वीप पुंज मालदीप पुंज और कमोरिन अंचल में आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछे जहाँ झड़ वर्षा परिस्थिति सृष्टि करुछि। तेबे आगामी किछि दिन पई एही अंचल गुड़िकरे बिजुली सहित प्रबल वर्षा पवन वर्षा होवार संभावना रही। आज आंध्र प्रदेश और तेलंगानार अनेक स्थान में घंटा प्रति 40 रु 70 किलोमीटर बेगर झड़ वर्षा होगा सहित प्रबल पवन बहिबार संभावना रही। यह व्यतीत केरल माहे दक्षिण और उत्तर अभ्यंतरीण कर्णाटक देशर किछि स्थान में समान परिस्थिति देखा मिल। अन्यपटे पाणीपाग विभाग कही पूर्व भारतर छत्तीसगढ़ और ओडिशा रे मध्य आज वज्रपात और हालकारु मध्यम धरणर वर्षा होवार संभावना रही। पश्चिम भारत में कोंकण गोवा और महाराष्ट्र किछि स्थान में आज झड़ वर्षा होवार पूर्वानुमान कराଯାଇଛି, किंतु दिल्ली एनसीआर रे पाग सुखिला रहिबो। तेबे आगामी 2 दिन राज्यर किछि स्थान में घड़घड़ी हल्का मध्यम धरणर वर्षा हेबो। पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी में घड़घड़ी बिजुली सहित झड़ वर्षा होगा नहीं येलो वार्निंग जारी कर समय पवन बेग 40 रु 60 किलोमीटर रहिबो। सेहीपरि आसंताकाली नवरंगपुर कलाहांडी कोरापुट मालकानगिरी रायगड़ा गजपति और गंजाम जिले में झड़ वर्षा नहीं सतर्क कराଯାଇଛି। आज राज्य फेरिबो मौसुमी। दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु प्रत्यावर्तन पर प्रक्रिया आरंभ हेबो। मौसुमी अपसारण पाग अनुकूल रही कही भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग। आज दक्षिण उपकूल ओडिशार किछि स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा हो पारे। तेबे यह सब जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा होपे। मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर कलाहांडी गजपति गंजाम कंधमाल नयगढ़ खोर्धा पुरी और रायगड़ा कोरापुट रे बिजुली घड़घड़ी सहित मध्यम प्रबल वर्षा होपारे बोली कहिछि पाणीपाग विभाग।